हेलो फ्रेंड्स और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो जनरली आप लोग को बहुत सारा कंप्लेंट सुनने को मिल रहा होगा कि एल्ट्रोज़ में आपको लेफ़्ट साइड कॉर्नर से कुछ ग्लिटरिंग जैसी आवाज़, किरकिर टाइप की आवाज़ आती रहती है कंटिन्यूस, जो कि आपकी ड्राइविंग एक्सपीरियंस को बहुत ही बेकार करती है। और ये मेनली ड्यू टू रीज़न होता है ना, इसका अगर सही से आपका एयर फ़िल्टर लगाया गया नहीं हो तो इससे आवाज़ आता है। आपका ईसीयू अगर सही से फिटेड नहीं है तो इसमें से आवाज़ आता है। ये मोस्टली ड्यू टू आपका ना एयर फ़िल्टर, और उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपका इसमें लीवर गियर। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये लीवर गियर आपका यूज़ करते करते के साथ थोड़ा ढीला पड़ जाता है। तो आप क्या करें ना, इस लीवर गियर को खोल के इसमें एक रबर टाइप का वेल्व आता है, आप उसे यूज़ कर सकते हैं। मैं भी पहले इससे परेशान था तो मैंने यही किया। रबर वेल्व को यूज़ करने के बाद आप ये रॉ फुटेज देख सकते हो। इसमें आपको मेरी कार की नॉइज़ बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, बिल्कुल रॉ है आपके लिए।